Vande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Vande Nitha Nanda Sahoditam Sri Nanda Nanda Nang Vande Radhika Charanodayam Gopi Jana Samayuktam Binda Banam Manoharam Vancha Kalpataru Vaschake Pasindu Bhavacha Padidanang Pavane Bhavishnavibhyo Namo Namah Mukhaṁ karoti vācālaṁ paṅgum laṅghaiti giriṁ yat ki pātam haṁ vande paramānanda mādhava Vrindāvai tulsi devvai piyāvai kesavasya śrīna bhakti pade devi sattva-tvai namo namah Nārāyaṁ namaskritta naraṁ caiva narottamaṁ devīṁ saraswatiṁ vyāsaṁ tato jayo mudīre Sankirtane Krishna Katupadeshe Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukto Bhakti Pramodakcha Jagod Varanya Deyam Sada Paribhavagnam Avishchaduham Tethasvadam Siva Virenchanutam Saranyam Vetatiham Panatapal Bhavadibhutam Bande Mahapurusate Charana Arvindam Yat Pada Pallavanaka Chandamani Chattaya Vispurijita Kimapika Bhavadu Shvadarshi Purunanu Raghara Sasagara Saramurti Saradhika Maitada Kipamkaru Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ajanu lambita bhujau kanuka badato sankitanu kapitaro kamala yataksha vishambaro dijavaro jugadharma palo Bande jagat, jagat priyakaru karuna bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Namami Gange Tava Padu Pankajam Sura Surair Vandito Dibbarupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavanurupena Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tabam Bhagam Narayano Priyamananga Madha Paharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagi Sajusho Vadane Lakshmi Rijasacha Bhakshashi Yasyasthi Hidaya Sambhi Vam Nishinamaham Bhaji Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ajaramaravat Pragyo Vidyam Arthancha Chintayet Grihita eva kisheshu mrittuna dharma macharit Ajaramaravat pragyam
विद्याम अर्थं च चिन्तयेत् गृहीत इव केशेषु मृत्युना धर्मं माचरेत्। गौड़ीय गोष्ठीपति श्रीशील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर भोपाल जगतगुरु जी ने बताए, शास्त्रों सत्शास्त्रों साक्षात भगवान श्री कृष्ण हैं। गौड़ीय गोष्ठीपति श्रीशील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर भोपाल जगत गुरु जी ने बताए, सत्शास्त्रों साक्षात कृष्ण हैं, कृष्ण का अवतार है भगवान श्री कृष्ण। हम लोगों का मंगल के लिए गुरु रूप में गुरु रूप पकड़कर, कभी शास्त्रों का रूप पकड़कर पृथ्वी में ये जगत में अवतीर्ण होते हैं। भगवान गौरंग सुंदर जो भगवान श्री कृष्ण ही हैं, ये गौरदेव गौरंग चंद्र गौर भगवान ने बताए हैं। शास्त्रो गुरु आत्म रूपे आप्राणे जाना है, शास्त्रो गुरु आत्म रूपे अपनारे जाना है। चैतन्य महाप्रभु कह रहे हैं, भगवान अपने को जनाने के लिए आम आदमी का सामने अपने को शास्त्रों का रूप में प्रकट करते हैं, कभी कभी गुरु रूप में, कभी खुद भी कृपा करते हैं। चैतन्य वहां पर कह रहे हैं, चैतन्य चरितामृत में है, शास्त्रो गुरु आत्म रूपे अपनारे जाना है, कृष्णो मोर प्रभु त्राता जीवेर हुए ज्ञान। प्रहलाद महाराज का श्लोक याद हो गया, जहां प्रहलाद महाराज ने बताया, मोतिर न कृष्णे परतो सतोवा मिथो विपद्ये तो गृह प्रताना आदान्त गोभीर विशताम तमेश्वम पुनः पुनः चर्वित चर्वण। प्रहलाद महाराज के श्लोक आ गया, या मोतिर न कृष्णे परतो सतोवा मिथो विपद्ये तो गृह व्रतानम आदान्त गोभीर विशताम तमेश्वम पुनः पुनः चर्वितो चर्वणानम। मोतिर न कृष्णे परतो सतोवा, अपना खुद का प्रयास प्रचेष्टा से मोतिर न कृष्णे परतो सतोवा, सतो मतलब अपना कोशिश से, या दूसरा कोई आदमी का कोशिश से, सहयोग से भगवान का चरण कमल का बारे में अनुभव नहीं हो पाता। मोतिर न कृष्णे परतो सतोवा, ये जो असती मति है, दुष्ट मति, ये कभी भी भगवत चरण में जा नहीं पाते। या तो साधु संतों का वेश, साधु संतों का रूप में भगवान साधु संतों को भेज दिया गुरु रूप में, या शास्त्रों रूप में, या खुद को खुद अवतीर्ण होते हैं कभी कभी। सो मोतीर्ण कृष्ण परतो सतोवा, मति मतलब ये दुष्ट मति मन, ये किसी भी हालत से भगवान का चरण कमल को स्पर्श नहीं कर, मोतीर्ण कृष्ण ये मन नहीं लगता भगवत चरण में। मोतीर्ण कृष्ण परतो सतोवा, अपना कोशिश से और दूसरे का सहयोग से किसी भी हालत से नहीं होता। मिथो वो पौधे तो गृह प्रधानम, म्यूचुअल एफर्ट, इसके द्वारा कोई काम नहीं होने वाला, क्योंकि ये मिथो भी पौधे तो गृह प्रधानम, गृहव्रत व्यक्ति जो है, गृहव्रत मतलब संकीर्तन व्रत, गृहव्रत पहले भी बताया बहुत बार, जिसका अंदर में संकीर्तन मेधा, संकीर्तन व्रत, जिसका दिल में जिसका हृदय में संकीर्तन मेधा पैदा हुआ, संकीर्तन मेधा माने संकीर्तन
करने का इच्छा, संकीर्तन में था हर वक्त, संकीर्तन करने के लिए मन हर वक्त व्यस्त रहते हैं। ऐसी अवस्था गृहव्रता नाम, गृहव्रतो मतलब जो घर गृहस्थी का जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, घर गृहस्थी का जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, इसी में व्यस्त रहते हैं। गृहव्रतो सन्यासी बेस लेके, आचार्य बेस लेके भी गृहव्रत हो सकता है। उसका बहुत सारे बातें प्रभुपाद जी ने उपदेश किए हैं, वो सब चर्चा करने जाए तो हंगामा मच जाएगा, फिर भी करना पड़ेगा। प्रभुपाद कह रहे हैं कि ऐसा मापिका जो ठगी है, मक्कार है, ये लोगों को एक्सपोज करना चाहिए। प्रभुपाद जी ने बताए मोतिर किसने परो तो सतोबा, मोतिर न किसने परो तो सतोबा, मिथो विपद दे दो गृहपद। किसी भी हालत से गृहव्रत जिसका है, जिन लोगों का किसी भी सेटलमेंट नहीं होता, सेटलमेंट नहीं होता था, अदांत गोबीर विशतांत मिश्रम, अदांत मीन दे हैव नो कंट्रोलिंग ओवर देयर सेंस ऑर्गन एंड माइंड। अदांतो मीन दांतो मीन शांतो, दांतो दांतो मीन इंद्रियगण कंट्रोल में है, इसको दांतो, शांतो दांतो, शांतो मतलब इसका कोई कामना वासना ख्वाहिश नहीं है, ये शांत है। कृष्ण भक्त, कृष्ण भक्त निष्काम अतएव शांतो। दांतो मतलब स्वाभाविक रूप से तमाम इंद्रियो अपना वशीभूत है। अदांतो गोभीर इसका जो गृहव्रत वाले जो है, गृहव्रत वाले जो है अदांत, तो इसका कंट्रोलिंग नहीं है, सेंस ऑर्गन कंट्रोलिंग नहीं है। अदांत तो गोभीर विषतम तमिश्रम, ये विषय भोग करते करते विषय भोग करते करते या तो किसी भी हालत से, हर हालत में ये चार्वक का नीति है। चार्वक कहते हैं कि ये जिंदगी मिला है, ये शरीर का बाज कुछ नहीं है, सब नाल एंड बॉयड। चार्वक ऋषि ने बताए हैं ये कुछ नहीं है, ये शरीर है, ये शरीर का बाज कुछ नहीं रखा है। तो ये शरीर मिला है तो ऋणम कित्वा घितम पिबेत, ऋण करके घी पान घी खाओ, ये शरीर जाने का बाद कुछ कनेक्शन ही नहीं है तो क्या होगा। किसी भी हालत से खाओ पियो जियो, ये चार्वक का नीति है। चार्वक का नीति ये है किसी भी हालत से, अरे मारो काटो चोरी करो ठग है ना, कुछ भी हालत से अपना एंजॉयमेंट कर लो, भोग कर लो, पैसा अगर नहीं है तो उधार कर लो, देने का सवाल ही नहीं है, शरीर छोड़ दिया कि कौन देगा पैसा वैसा, ये करो, ये आपका चार्वाक का नीति है। औदान तो या तो सही रास्ता से या तो गलत रास्ता से, किसी भी हालत से पराया माल अपना, सही रास्ता से या तो गलत रास्ता से, कई भी किसी भी हालत से पराया माल अपना कर लो, बस हो गया। साधु बनाए तो इसलिए ना पराया माल अपना हो जाएगा, वो दे देगा ना, सब सस्ता है सब। अदांत गोबीर विशतांत मिश्रम, अदांत व्यक्ति जिसका कोई कंट्रोलिंग नहीं है, ओ एंजॉयमेंट करते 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 अदांत गोभीर, तब गोभीर गहरा एकदम तामसिक राज्य में नरक में पहुंच जाते। अदांत गोभीर विषतम, विषतम मन प्रविष्ट होता है, तमिश्रम तमिश्र एकदम गहरा अंधकार, जहां अज्ञानी अज्ञान है वहां पहुंच जाएगा। अदांत गोभीर तमस, अदांत गोभीर विषतम
तमिश्रम पुनः पुनः चर्वित चर्वाण। ये लोग एक ही एंजॉयमेंट गृह व्रतों में जो एंजॉयमेंट मिलते रहते हैं हर वक्त, वो एंजॉयमेंट को रोज एंजॉय करो। आई बात समझ में? वो एंजॉयमेंट रोज कर रहा है फिर भी प्यास नहीं बुझ रहा है, उसी एंजॉयमेंट को लगे हुए हैं। अदांत गोबीर विशदांत मिश्रम पुनः पुनः चोरविद चरवाणाम। जैसे चबाया गया, बहुत बार चबाया गया चीज को फिर मुंह में डाल के चबाओ तो क्या कुछ मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा। कुंड यान रीव करो रीव दुख दुखम, प्रहलाद महाराज कंडूर असा अर्थात खुजली, कुंड यान करो रीव दुख दुखम, समझा? जैसे खुजली हुआ है, डॉक्टर ने मना कर दिया इसमें हाथ मत लगाओ महाराज, लेकिन घूम फिर के उसी जगह हाथ को जाता है और उसका खुजली होता है, खुजली करते करते उसका घाव हो जाता, लेकिन विवश है, करने का कुछ नहीं है, मना कर दिया डॉक्टर ने, फिर भी उसी में मन जाता है क्या करूं। सोए सोए उसे खुजली जोर से आया है, बाज कुचल के एकदम छोड़ दिया, सुबह में देखा एकदम पूरा खून और ब्लड एंड बॉड ब्लड बैड ब्लड मैंने खून पसीना हो गया एकदम बेकार। ऐसा करके भगवान हर वक्त शास्त्र रूप में, गुरु रूप में, साधु गुरु रूप में और आत्म रूप में अपने को जनाने के लिए देख ये जगत में जो एंजॉयमेंट है, जो कुछ भी है, ये तात्कालिक है, इसका बाहर एक परम सत्य वस्तु है, उसके लिए प्रयास प्रचेष्टा करो। शरीर छूटने वाला है, कभी भी चले जाए। तो महाप्रभु ने कह रहे हैं कि शास्त्रो गुरु आत्म रूपे अपना रे जाना है, अपने को एक्सपोज करता है भगवान, प्रकाश करता है। देखो शास्त्र रूप में, गुरु रूप में और आत्म रूप में प्रकाश करता है। कृष्ण मोर प्रभु ताता जीवे रह गए, कृष्ण मोर प्रभु ताता मालिक है मेरा, परमेश्वर है, ये जीव का ज्ञान होता है। जब तक बद्ध जीव मनोधर्मों के द्वारा चालित होके शास्त्रों को जानने का कोशिश करता है तब तक वंचित हो जाता है। प्रभुपाद कह रहे हैं जब तक मनोधर्मों, मेंटल धर्मों, विम्सिकल एटीट्यूड के द्वारा शास्त्रों देख ले थोड़ा क्या है, जैसे शास्त्रों का विचार बनाने के लिए व्यस्त हुआ था राजा राम मोहन, ब्राह्म समाज का राजा राम मोहन, ये बोला शास्त्रों थोड़ा देख ले क्या चैतन्य महाप्रभु क्या बताए, अरे बेकार कुछ नहीं है। ऐसे मनोधर्मों के द्वारा, मेंटल धर्मों के द्वारा परिचालित होकर जो शास्त्रों का विचार करने जाए तो वंचित हो जाएगा हर हालत में। शास्त्रों का वाक्य जो है शरणागत भक्तों का पास प्रकाशित होता है। जो गुरु चरण में शरणागत है, जो गुरु चरण में शरणागत है उसी का सामने शास्त्रों का अर्थ प्रकाशित होता है। चाहे कितना भी बड़ा पंडित हो संस्कृत का, शास्त्रों का अर्थ उसका सामने प्रकाशित नहीं होने वाला है। तो जिसका पास भगवान में अचला भक्ति है, विश्वास है, हर हालत में विश्वास है पूरा, तमाम चीज भगवान के द्वारा ही हो रहा है सब कुछ, भगवान में जिसका अचला भक्ति है, ऐसा अचला भक्ति अगर गुरु में रहे, शास्त्रों में, भगवान में जैसा भक्ति रहे, वो ऐसा भक्ति गुरु में रहे, सद्गुरु में, ऐसा मापिक जो महात्मा है, साधु है, उसका सामने शास्त्रों का अर्थो यथा गुरु में
और भगवान में और गुरु में अगर समान भक्ति जिसका पास जथा देवे तथा गुरु, ये शास्त्रों का वचन है, जथा देवे तथा गुरु, इसका सामने शास्त्रों का अर्थ प्रकाशित होता है। हम लोग को काय मन वाक्य बाय बॉडी स्पीच एंड माइंड एकदम प्रपन्न होके शरणागत होके साधु का प्रवचन सुने, जो ब्रह्मा जी ने बताया था, साधु का सामने रहकर काय मनोवात में शरणागत होकर जो प्रवचन सुने, तो अब शास्त्रों का जो अर्थ है, गहरा अर्थ है शास्त्रों, समझ में आ जाएगा, नहीं तो नहीं आने का कोई चांस नहीं है। शास्त्रों का अर्थ समझने का कोई चांस ही नहीं है, असंभव है, किंतु शास्त्र भगवान है ना। आप वेदों का अर्थ समझने में जो स्वर्गों का देवता लोग भी हैं वो भी मोहित हो जाता है, कोई निर्णय नहीं ले पाता है। स्वर्ग का जो देवलोग हैं ये भी मोहित हो जाता है, निर्णय नहीं ले पाता है। सो जो शास्त्र जो नीति शास्त्र देके शुरू किया था, अजराम अरबत प्राग्गो विद्याम अर्थ चिंतयेत, जो लोग हर वक्त विद्या और कामिनी कांचन विद्या ये सब संग्रह जैसे रावण का मापिक ये कलेक्शन करने में व्यस्त है हर वक्त, अजराम अरबत प्राग्गो विद्वाम अर्थंच चिंतयेत, जब विद्या अर्थो कामिनी कांचन संग्रह करने जाए ये हर वक्त चिंतन करे कि हम मरेंगे नहीं। अगर कोई आदमी सोचे जब मर जाएंगे वो यूनिवर्सिटी का डिग्री लेने के लिए व्यस्त नहीं होगा, संस्कृत का डिग्री लेने के लिए, या तो कामिनी कंजन में, वह मालूम है हम काल में जाएंगे। जैसे किसी का फांसी का ऑर्डर हो गया, उसको अब क्या ख्वाहिश है आपका अंतिम ख्वाहिश, वो कुछ नहीं बोलेगा, क्या बोलेगा। सो अजराम अरबत प्राग्ञो विद्याम अर्थंच और गृहीत धर्म आचरण करे, हर वक्त सोचे कि मौत ने, हर वक्त सोचे कि मौत ने हमारा चेटी पकड़ के रखा है। अगर धर्म आचरण करने जाए तो इसका विचार होगा कि हमारा पीछे चेट पकड़ के रहा है मौत, तो भगवत धर्म आचरण करना ही जरूरी है, इसके अलावा कोई दूसरा काम है नहीं मेरा। जैसे उदाहरण है, जागबल्को जी ने अपना पत्नी मैत्री और कात्यायनी जितना सारी तमाम जायदाद है, संपत्ति है, बंटवारा करके फिर पर्वत जाए अथवा संन्यास लेने के लिए तैयारी में है। और आप लोगों को जो संपत्ति है भाग कर दिया और आप यो मैं संन्यास लेके बाहर चले, हम संन्यास लेने के तैयार हो, तैयारी में है। इसी अवस्था में मैत्री कात्यायनी प्रश्न की, जे आप जो मेरे हम लोगों को संपत्ति दे रहे, आप किस लिए जा रहे हो संन्यास लेके? बल अमृत प्राप्त करने के लिए। अच्छा, जो अमृत प्राप्त करने के लिए आप जा रहे हो, क्या ये जो संपत्ति आप दे रहे हो हम लोगों को बंटवारा करके, ये संपत्ति के द्वारा क्यों अमृत प्राप्त हो सकता क्या? बोले नहीं, ये तो हो नहीं सकेगा, तो फिर क्यों दे रहे हो? जो संपत्ति दे के हमारा अमृत का साधन अमृत प्राप्त हो नहीं सकता, वो लेके क्या करें? जेना हम न अमृतम अश्नुते तेना हम किम कुर्जम। जेना हम, जे संपत्ति आपने दिया है, जेना हम न अमृतम अश्नुते, अमृत पान करना संभव नहीं है जिस संपत्ति के द्वारा,
वो संपत्ति हम लोग को बंटवारा करके दे क्या कि हम लोग क्या करें उस संपत्ति दे चाहिए नहीं। तो हर वक्त जो वास्तव जो साधु गुरु वैष्णव है ये लोग का सामने तमाम तत्व ज्ञान प्रकाशित है, भगवान का माया इनके सामने कुछ नहीं कर सकती, कुछ नहीं। अर्जुन भगवान श्री कृष्ण को गुरु माना, ऐसे तो दोस्त है ही है, ऐसे तो दोस्त है ही है, फिर भी दोस्त तो है ही है, फिर भी ऐसा सारे सबमिशन आदि शरणागति प्रकाश किए तो भगवान ने उसको शिष्य माना। ठीक है चलो कोई शिष्य, इसीलिए दिव्य ज्ञान दे रहे हैं। और दिव्य ज्ञान का अंदर एक बात है, वो क्या है, ये अनंत ब्रह्मांड में जितना सारे वैभव है, कुछ भी हो रहा है ना, चांद सितारे अनंत ब्रह्मांड, ये सदगुरु वैष्णव हर वक्त इनके अनुभव में है। जब भी श्याम सुंदर का रूप लेके ध्यान विचार में हर वक्त भजन करते रहते, गौर सुंदर का, गौरंग महापू या श्याम सुंदर का, हर वक्त भगवान चिंतन में, फिर भी इसका अंदर में ही आता है ये अनंत ब्रह्मांड, हरि अनंत, हरि रूप अनंत, कैसे कोई भावे भगवान को धारणा कैसे किया जाए। जो भगवान अनंत देव है, इसको हम खुद क्षुद्र जीव है, इतना क्षुद्र जीव है, इन्फिनाइटी समाल सोच की बाहर है, इतना टीनी सोल है हम, और भगवान अनंत है, ये दोनों में रिश्ता कैसे बन सकता है, कैसे बने, ये कैसे संभव है, इसका बारे में पहले भी चर्चा हुआ था। जब तक गुरु का माध्यम, गुरु का कृपा के द्वारा, गुरु कृपा के द्वारा जब तक अनंत देव का साथ मेरा संबंध नहीं बन जाए, तब तक माया का वैभव के द्वारा, माया का जो वैभव है, कभी भी हम मोहित हो सकते, कभी भी, क्योंकि मालूम नहीं है। और जो पक्का गुरु वैष्णव है हर वक्त, जो पक्का भक्त है हर वक्त सोचते रहते हैं हमारा क्या अस्तित्व है, एग्जिस्टेंस क्या है, हम तो कुछ भी नहीं, ये अनंत ब्रह्मांड है, चाह सितारे, इसका कंपैरेटिव तुलना किया जाए तो मेरा कोई एग्जिस्टेंस है क्या। दो रास्ता है भगवत प्राप्ति का, भगवत प्राप्ति का मतलब भगवत प्राप्ति का चेष्टा करने का, भगवत प्राप्ति का दो रास्ता नहीं, एक ही रास्ता है, एक है अपना कोशिश के द्वारा जानकारी कर ले, ज्ञानी प्रयास जो है, इसको ब्रह्मा जी ने बाद में शरणागत होकर फेंक दिया, मुदपाश्य एकदम दूर फेंक दिया। एक है अवरोह पंथा, एक आरोह पंथा, ये दोनों आरोह पंथा के द्वारा मायावादी ब्रह्मों तक पहुंचने का कोशिश करे, इसका प्रयास प्रचेष्टा बेकार हो जाता है, कुछ नहीं होता, अपना प्रयास प्रचेष्टा के द्वारा कुछ नहीं होने वाला। जब ही ये बात समझ में आता है तब बद्ध जीव जो भजन करते हैं तो क्या करते हैं, तुरंत सदगुरु वैष्णव का शरण में चले जाते। एक है अवरोह पंथ, आरोह पंथ, अवरोह मतलब अपना प्रयास, निजो बोलो भाषा प्रति चेष्टा छारिया, बंगाली कीर्तन, निजो भक्ति में ठाकुर जी ने लिखा, निजो बोलो भाषा प्रति चेष्टा छारिया, तुम्हार इच्छा याची हैं, तुम्हारा शरणागत होगा, तुम्हारा चरण में गिरा हुआ हूँ, निजो चेष्टा बोलो प्रति भरोसा छारिया, तुम्हार इच्छा है निर्भर करिया, तुम्हारा जो मर्जी है ठाकुर जी वो करो, मैं शरणागत। तो शरणागत वत्सल अपने को प्रकाशित करता है। और अवरोह पंथा, आरोह पंथा, आरोह पंथा वाले मायावादी गवा में कुछ नहीं लाभ होता उसका, बेकार। काल चर्चा हो रहा था ये अनंत वैभव जो है भगवान का, जो अनंत ये जो विश्वरूप जो है, ये विश्वरूप तो अर्जुन दर्शन कर रहा है, लेकिन ये विश्वरूप का बारे में गुरु वैष्णव को हर वक्त अनुभव है,
हर वक्त ये लोग यही सोचते रहते हैं, हा भगवान यही अनंत ब्रह्मांड है, कहाँ जाए इसका, वो विश्वरूप देखने का जरूरी होता नहीं। ये तो अर्जुन हम लोगों को समझाने के लिए भगवान की इच्छा का अनुसार ऐसा इच्छा प्रकट किए ताकि हम लोगों को समझ में आए ये कितना क्षुद्र हूँ, नहीं तो उदमबाजी बदमाशी खत्म नहीं होंगी। जब तक आदमी समझ में, आदमी का कोई समझ में नहीं आए कि मैं कुछ भी नहीं हूँ, तब तक ये उदमबाजी है, हैं ये जो बदमाशी है, चालाकी है, ये जो चतुराई है, हैं ये कभी खत्म नहीं होने वाला। जब निजो अपना प्रयास प्रचेष्टा के ऊपर भरोसा छोड़ दे तब भगवान का तरफ से सहयोग का जो रास्ता है खुल जाएगा। कल चर्चा हो रहा था अर्जुन कह रहे हैं कि तमाम विश्व रूप दर्शन करते हैं भगवान का, ये जो भगवान का सच्चिदानंद स्वरूप जो है, भगवान का ये जो सच्चिदानंद स्वरूप है, भगवान कहते हैं कि हमारा एक अंश, भगवान का शरीर का एक अंश में ये सब आनंद ब्रह्मांड दिखाई पड़ता। बाल गोपाल का मुख गह्वर में, मुंह का अंदर आनंद ब्रह्मांड दिखाई पड़ता, ये सब संभव है। मेटेरियल आदमी अपना विचार बना के समझ नहीं पाते कैसे हो सकता। सीमार मजे असीम तुम्हें, यू आर इन्फिनिटी बट स्टिल वी कैन सी विद इन ए सर्टन लिमिट, है नो न अंतर न बहिर्यस्व न पूर्वम ना पिछा परम पूर्वा परम। ये जो श्लोक है सुंदर श्लोक है, न चांतर न बहिर्यस्व न पूर्वम न पिछा परम पूर्वा परम बहिश्चांतर जगतो जगच्चयो, न च अंतर न बहिर्यस्सो न पूर्वम न पिछा परम ना है न च अंतर, जिसका अंतर नहीं है, बाहर नहीं है, उसका मेजरमेंट करने कौन जाए। जसोदा मैया ने गोपाल को मापने के लिए गया कि बांधने के लिए गया, ये आपका दाम बंधन लीला में आता है ये श्लोक। यशोदा मैया अपना घर का जितना सारे रस्सी है इकट्ठा करके गोपाल को बांधने का प्रयास पे जैसा में जुटी हुई है, और अंत में सुखदेव गोस्वामी जी कह दिया कि नौ च अंतर न बहिर्यस्व, जिसका अंतर बाहर बोल के कुछ है नहीं, इन्फिनिटी। नौ च अंतर न बहिर्यस्व न पूर्वम न पिचापरम, जिसका पूर्व में कोई नहीं है, पर में कोई नहीं, पूर्वा पर कुछ नहीं है, एक गोपाली है गोविंद अनंत ब्रह्मांड नायक जो गोपाल है, ए विश्व लो ये विराट शिशु आन मोले खेली छो मुसलमान कभी काजी नजरुला, इसका अनुभव में आया, ए विश्व लो ये विराट शिशु आन मोने खेली छो अनमाइंडफुली यू आर प्लेइंग विद दिस इन्फिनिटी ब्रह्मांड, हे गोपाल हे बाल गोपाल। सो जसोदा मैया का प्रयास तो इस सब देखा, लेकिन भक्तों का चेष्टा और भगवान का कृपा दोनों का मिलन हो जाए, दोनों का सहयोग बन जाए, तो हर कामों में कामयाबी मिलता है। जसोदा मैया का तरफ से प्रयास तो चेष्टा, गोपाल का तरफ से कृपा, दोनों मिल गया, जब ही संभव हुआ जसोदा मैया गोपाल को बंधन कर ली। फिर भी जसोदा मैया का माधुर्य लीला में, उस मिठास में मन मशगूल है, इतना ऐश्वर्य प्रकट किया गोपाल ने कि इतना रस्सी देके भगवान को पकड़ नहीं जाए, पकड़ा नहीं जाए, बंधा नहीं जाए, फिर भी समझ में नहीं आ रहा, फिर भी समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि माधुर्य में डूबा हुआ है, माधुर्य लीला में डूबा हुआ है, इसलिए समझ में नहीं आ रहा। तो न चांतर न बहिर्यस्व न पूर्वम न पिचापरम पूर्वापरम बहिश्चांतर जगतो जगत चयो, जहां देखो जहां जाए मन पहुंच नहीं पाएगा, कहां तक मेंटल मन का जो स्थिति गति है कहां तक है जा नहीं पाए। तो अनंत ब्रह्मांड नायक जो भगवान है गोपाल है, ये भगवान का सामने अर्जुन ने इच्छा प्रकट की कि हमको आपका विश्वरूप का दर्शन कर लो।
जबकि यशोदा मैया का विश्वरूप कुछ नहीं कर सकता। गोपाल का मुंह गर्भ में सब कुछ देख रहा है, देख रही है, कुछ कुछ नहीं होने वाला, मेरा गोपाल है, शायद भूत प्रेत पकड़ा होगा, हैं इसको झड़ाई मड़ाई कर दे, घर जाके ब्राह्मण को बुलाओ, कृष्णाय नमः वासुदेवाय नमः जनार्दनाय नमः, ऐसा करके ऐसा माधुर्य ले रहा है भगवान का। भगवान अर्जुन को दिखा रहा है सब कुछ, काल भी चर्चा हुआ था, अंतिम में अर्जुन कह रहे हैं कि और चल रहा है, ये तो पूरा दर्शन चल रहा है अभी, बीच में अर्जुन कह दिया तमाक्षरम परमम वेदितव्यम तमाश्च विश्वेश्व परम निदानम तमाभयोः शश्वद्धर्मगुप्ता सनातनस्तम पुरुषो मतो मे तम अक्षरम, अक्षर पुरुष, खर खर पुरुष और अक्षर पुरुष, हैं अदक्षज वस्तु और अक्षज वस्तु दोनों हैं, अक्षराद उपी उत्तमम अतः लोके च वेदे च कथितो पुरुषोत्तम, गीता में बताया भगवान। तमाक्षरम अर्जुन का ये अनुभव में आया जी, तम अक्षर तुम्ही अक्षर वस्तु हो, परमम वेदितव्यम जानने का लायक वस्तु तो एक ही है भगवान, जानने का लायक वस्तु एक ही है, जो ज्ञान विज्ञान आदि लोग जानने के लिए इतना प्रयास प्रचेष्टा में लगे हुए हैं, शास्त्र में उपनिषद में बताया गया जस्मिन गत्य सर्वमेदम विज्ञातुम भवति, जिसको जानने का बाद दूसरा को जानने का कोई जरूरी नहीं पड़ता, जरूरी नहीं है, जस्मिन गत्वे सर्वमेदम विज्ञातुम भवति, जिसको जानने का बाद दूसरा कोई जानने का इच्छा ही नहीं प्रकट होती, जस्मिन प्राप्ते सर्वमेदम प्राप्तुम भवति, जिसको प्राप्ति करने से और कुछ दूसरा कुछ चीज प्राप्ति करने का इच्छा ही नहीं प्रकट होती। आई बात समझे, जस्मिन प्राप्ते सर्वमेदम प्राप्तुम भवति, जिसको प्राप्त करने से सब दुनिया अनंत प्राप्ति का समाधान है, और जिसको जानने से और कोई जानने का कोई इच्छा ही नहीं बचता, ये है भगवान। अर्जुन कह रहे हैं कि तमाक्षरम परमम वेदितव्यम, जानने का जो वस्तु है एक ही है, वो अद्वैय ज्ञान तत्व तो आप हो, तमाक्षरम परमम वेदितव्यम और तमस्य विश्वस्य परमम निदानम, पूरे विश्व का निदान, पूरा सपोर्ट है, सोर्स है, कुछ भी कहो, परमम निदानम, भगवान छोड़ के विश्व का स्थिति गोति कुछ नहीं है, सारे बेकार है। सो तमाक्षरम परमम वेदितव्यम तमाश विश्वस्य परमम निदानम तमाभयोः शश्वद्धर्मो गुप्ता, तमाभयः तुम अभय हो, हमारा शरीर का जन्म से लेकर हर पल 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 में वृद्धि होता है, अपक्षय होता है, जन्म जन्म वृद्धि अपक्षय सब कुछ है मेरा, ये सब धर्म है। सो डिप्रिशिएशन, एक मशीनरी इंस्टॉल करो उसका भी डिप्रिशिएशन होता है, कॉस्ट अकाउंटेंसी में वो जो फैक्ट्री खोला गया नया, वो मशीन का डिप्रिशिएशन चार्ज जो है वो डिपॉजिट करते करते 10 साल पुराना बाद अगर मशीन ब्रेकडाउन हो जाए, उसी पैसा जो अमानती वो जो जमा हुआ है उसमें नया मशीन खरीद आ जाए। आई बात समझ में, कॉस्ट अकाउंटेंसी में है, सब पकड़ा जाए, ये मशीन जो है अच्छा ठीक है, काल अगर ब्रेकडाउन हो जाए, हो सकता या तो 5-10 साल बाद खराब हो जाएगा, उसका अमानती पैसा जमा करते रहो, उसका भी एक प्रॉफिट से एक हिस्सा इसमें बांटा जाए। और ये तम अव्यय, भगवान का कोई व्यय नहीं है, अव्यय अव्यय मैंने जिसका कोई खर्चा नहीं है, जिसका कोई नुकसान नहीं है, कुछ नहीं है भगवान का, लेकिन एक बद्ध जीव जन्म ले, जन्म से लेकर वृद्धि हो, अपक्षय परिणाम सब कुछ है, और एवरी
फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड मेटाबॉलिक यू नो चेंजेस होते रहता है। कितना हजारों लाखों टिश्यू बॉडी सेल हमारा शरीर में मरते रहते हैं और नया सेल उत्पत्ति हो, नया सेल उत्पत्ति बंद हो जाए तो कैंसर है ब्लड में भी, पूरा बॉडी सेल में भी, ब्लड टिश्यू और बॉडी टिश्यू में भी ऐसा होते रहते हैं। तो ये एक भगवान है, दुनिया में ऐसा कोई चीज़ नहीं है जिसका कोई क्षय नहीं है, दुनिया में ऐसा ब्रह्मांड में ऐसा कोई वस्तु है नहीं। ब्रह्मा का भी क्षय है, ब्रह्मा भी मौत का ओर बढ़ रहा है। सो ऐसा कोई सृष्टि में ऐसा कोई चीज़ है नहीं जिसका कोई जिसको अव्यय बोला जाए। तो एक अव्यय भगवान अर्जुन कह रहे हैं कि तम अव्यय हाँ शश्वत धर्मगुप्ता, तमाम धर्मों का गुप्ता हो, रासलीला में की चर्चा में भी दशम स्कंद में जो धर्मों का हैं कर्ता अभिरक्षिता सकथम ब्रह्मन प्रतिमा आचरित, ये प्रतिमा आचरित भगवान कैसे ऐसा उल्टा कर दिया। जो धर्म का रक्षा करता है, पालन करता है, देखभाली करते रहते हैं, वो कैसे छोड़ दिया। इसका उत्तर सुखदेव गोस्वामी ने दे दिया परीक्षा, अभी ये चर्चा का विषय नहीं है तो ये हो नहीं पाएगा। सो अर्जुन का कहना है, अर्जुन का समझ में आ रहा है कि भगवान का कृपा से है तो भक्त है। चेतम अब यह शाश्वत धर्म गुप्ता, धर्म का गुप्ता हो, अभिरक्षिता रक्षा भी करते, सनातन पुरुष आप हो, पुरुषों मतों में आप सनातन पुरुष हो, ये मेरा मत है, ये सिद्धांत तो आया है, मेरा विचार सही आया है विचार। और इधर अर्जुन का तरह तरह का दर्शन होते रहते। याद रखना भगवान ने कहा जो चीज तुमने देखा नहीं आज तक और जो तुम आश्चर्य चीज तुम देखना चाहते हो जो संभव नहीं है देखना, हमारा ये जो विश्वरूप है इसका अंदर में जो कुछ भी इच्छा है, यहाँ तक कि ये जो कुरुक्षेत्र तो युद्ध हो रहा है उसका परिणाम क्या है, उसका अंतिम आखिरी क्या है, ये भी देखना, ये भी देख लो। क्योंकि भूत भविष्य वर्तमान जो है ये हम लोग सेपरेटली सेग्रीगेट करके दर्शन करते, पास्ट हो गया उसका याद हो सकता और प्रेजेंट तो है ही है, और फ्यूचर को दर्शन करना ये तो काम नहीं है, एक भगवान ही कर सकता है। और गुरु वैष्णव भगवान की कृपा के द्वारा कभी कभी दर्शन करता है फ्यूचर भगवान का इच्छा का अनुसार। परिणाम ये भूत भविष्यत वर्तमान जो है ये अखंड काल के स्वरूप भगवान में विराजमान है, समझा, ये अखंड काल के रूप में। सो इसलिए ये नहीं क्वेश्चन हो नहीं सकता कि महाराज जो होने वाला है अभी हुआ नहीं, ये कैसे भगवान देख ले, ये कैसे अर्जुन देख ले। अरे महाराज यही बात तो कह रहे हैं ना, खुलासा कर रहे हैं कि भूत भविष्यत वर्तमान अखंड काल रूप में भगवान में विराजमान है। जैसे हम पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर भाग कर लिया, भगवान में ऐसा नहीं है, और भगवान के नित्य जगत में जो है वो नित्य वर्तमान है, और महाकाल जो सृष्टि का लिए जो महाकाल सब विनाश करते रहते हैं, जब सृष्टि नहीं है तो समय कहाँ से रहे, सृष्टि नहीं है तो समय नहीं, ये सब भगवान में समा रहते हैं। लेकिन नित्य जगत में जो समय है वो इटर्नल प्रेजेंट नित्य वर्तमान घटमान वर्तमान, और जो ये महाकाल जो है जो सृष्टि का सहयोग करता है ये भी रहता है, जैसे माया नित्य है, सृष्टि ध्वंस हो गया माया है, छुपा हुआ है माया शक्ति है, फिर प्रकाशित हो जाएगा, जीव है जीव अप्रकाशित रूप में रह जाएगा, छुपा के रह जाएगा भगवान विष्णु का अंदर, फिर प्रकाशित हो जाए तो फिर जीव सब अपना कर्म फल के अनुसार प्रीवियस कल्पों में है, पूर्व कल्पों में जैसे ऐसा हुआ है उसी कर्म का अनुसार जन्म हो जाएगा। तो अखंड काल का रूप में जो अगर भगवान में है, कौन सी बराबर है कि कुरुक्षेत्र का युद्ध में क्या परिणाम है ये देख ले अर्जुन। जब भूत भविष्यत वर्तमान सारे काल जो है भगवान में अखंड काल के रूप में है
तो उसमें ये हम कह नहीं सकता कि महाराज अभी तो हुआ नहीं युद्ध, कैसे दिखा सकता। भगवान का लिए सब संभव है। कुरुक्षेत्र युद्ध का परिमाण जो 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 भी आज आज अभी भी शुरुआत हुआ नहीं उसका भी परिणाम देख ले अर्जुन, सब देख ले सारे, जो कुछ देखने का इच्छा है, जो कुछ भी सोच की बाहर है, जो हुआ नहीं होने वाला वो भी देख ले। अनादि माध्याम अनंत वीर्यम अनंत बाहुम शशि सूर्य नेत्रम पश्यामि त्वं दीप्त हूताश भक्त्यम सतेजसाविश्वमिदं तपन्तम्। क्या बताया? अनादिमध्यानंत अनादिमध्यांत अनंत वीर्यम अनंत बाहुम शशि सूर्य नेत्रम पश्यामि त्वं दीप्त हूताश भक्तम सतेजसा विश्वमिदं तपन्तम्। अनादि मध्य मध्यांत अनादि मध्यांत है अनादि मध्यांत अनंत वीर्यम अनादि मध्यम अंतम अनंत वीर्यम अनंत बाहु ससुसुर्ज नेत्रम। माने क्या हुआ महाराज? माने यह अनादि जिसका कोई शुरुआत नहीं है, बिना शुरुआत कुछ होता है या होता है? अनादि ये अनादि है, अनादि मध्य अनादि है, मध्य में क्या हो चल रहा है अभी मध्य, अंत में क्या, अंतम अनंत बीजम, ये बीजों का ऐश्वर्यस्व समग्रस्व बीजस्व जसोस्व श्रियो ज्ञान वैराग्योश्चैव छड़ इति भव इति इंगना। सर्वैश्वर्य पूर्ण अनंत, सर्वैश्वर्य पूर्ण मने ये पूर्ण मीन अनंत, पूर्ण जगत में पूर्ण का कंसेप्शन अनंत, पूर्ण मीन जिसका कोई डिप्रिसिएशन नहीं है, जिसका कोई खर्चा नहीं है। पूर्ण स्व पूर्ण मादय पूर्णमेव अवशिष्यते, मालूम है ना ईशोपनिषद का श्लोक, जब ये बताया गया था पूर्णस्व पूर्णमादाय पूर्णमेव अवशिष्टः, पूर्ण से पूर्ण पूर्ण से पूर्ण से पूर्ण आदा किया जाए, पूर्ण से पूर्ण लिया जाए तो पूर्ण अवशेष रहे, कैसा विचार है हमारा? बोला इसीलिए बोला अव्यय अक्षय अमार अनंत ऐश्वर्य से समग्र जो बोला है अनंत समग्र से पूर्ण शक्तिमान पूर्ण तेजवान पूर्ण सब कुछ पूर्ण है भगवान में, पूर्ण ऐश्वर्य पूर्ण पूर्ण सब कुछ पूर्ण है, बीजो जसो सारे पूर्ण है भगवान, पूर्ण मतलब अनंत। भगवान का जस, भगवान का जो जस है ये कभी पूर्ति नहीं होने वाला, ये अपूर्ण चलते रहेगा, अपूर्ति है वो चलते रहेगा, पूर्ति कैसा है, ये अनंत है। सो ये जो विचार बताया गया ये सही है कि पूर्ण वस्तु से पूर्ण भगवान का शक्ति से जितना शक्ति लिया जाए, भगवान का शक्ति से अनंत अनंत शक्ति लिया जाए फिर भी अनंत शक्ति है, क्योंकि जीव तत्व में मैंने बताया था इन्फिनिटी इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी इज इन्फिनिटी, इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी इज इन्फिनिटी, अनंत प्लस अनंत इज इन्फिनिटी, अनंत माइनस अनंत अनंत खत्म नहीं होने वाला है ना। कहाँ जा रहा है ये भाईजार? भाईजार भाईजार को जो अमेरिका भेजा वो अभी सूर्य का जो ऑर्बिट है वो छोड़ के कहाँ जा रहा है? अननोन कहाँ चल रहा है, फ्रिक्शन तो है नहीं चल रहा है, और कहाँ तो कनेक्शन रहेगा अपना सेंटर के साथ, यही सवाल है। जो भी है अनादि मध्यांतम अनंत वीर्यम अनंत बाहुम शशि सूर्य नेत्रम अनंत बाहु शशि सूर्य नेत्रम, ये जो अनंत बाहु शशि सूर्य नेत्रम अनंत ये जो बताया गया ये भी इन्फिनिटी का प्रतीक है, इंडिकेशन।
ओम सहस्र शीर्षा सहस्रपादी जो है ये सहस्र मतलब हजार नहीं है, सहस्र का मतलब इन्फिनिटी अनगिनत है। सो अनादिमध्यांत बीर्जम अनंत बाहुम ससुर जो नित्सम पश्यामी, अर्जुन देख रहे हैं पश्यामी त्वम आपको देख रहा हूं मैं, दीप्तो हुताश भक्तम आर आश्चर्य है आपका जो ये जो देखे कैसे देखे आपको, अरे राम राम तुम अक्षर परब्रह्म तुम एकमात्र ज्ञातव्य तत्व तुम ही विश्व का परम आश्रय तुम ही सनातन और धर्म का प्रतिपालक हो रक्षक हो धर्म है कर्ता भी रक्षिता आप हो तुम अव्यय सनातन पुरुष हो या थे हमारा कोई संशय नहीं है और हम देख रहा हूं कि तुम्हारा कोई आदि नहीं मध्य नहीं अनंत अंत नहीं, तुम्हारा कोई आदि अंत मध्य कुछ नहीं है, तुम्हारा बल ऐश्वर्य अवधि नहीं, तुम्हारा बल ऐश्वर्य का कोई शेष नहीं, अनंत असंख्य तुम्हारा बाहु, तुम्हारा बाहु है असंख्य और चंद्र सूर्य तुम्हारा नेत्रोद्वय रूप मुखमंडल तुम्हारा जो मुखमंडल प्रदीप्त होता संजलित से तुम्हारा मुख गहबर में प्रदाप प्रदीप्त हुतासन मने आग आग जल रहा है जैसे लगता है हुतासन जलता है, तुम अपना तेज के द्वारा निखिल विश्व को इसको तेज वितरण कर रहे। ये कोई कोई जगह इसको संताप बोला गया, इसमें विचार बनता है, भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया सही बताया, भक्तिविनोद ठाकुर जी ने ये बताया तुम्हें आदि मध्य अंतहीन, भक्तिविनोद ठाकुर का जो कहना है एकदम साइंटिफिक कोई गुंजाइश नहीं है, इतना सुंदर व्याख्या है तुम आदि हो मध्य अंतहीन हो, जो हमने ये श्लोक बताया था ना न चांतर न बहिर्यसो न पूर्वम न पिचा परम पूर्वापरम बहिश्चांतर जगतो जो जगत चयो, ये बताया भक्तिविनोद ठाकुर भी ये कह रहे तुम्हें आदि हो मध्य हो अंतहीन हो अनंत बीर्ज हो अनंत बाहु चंद्र सूर्य तुम्हारा नेत्र है और दीप्तो हुतासन लगता है तुम्हारा मुख में, दीप्तो हुतासन वक्त तुम्हारा मुख गह्वर जो है जैसे प्रदीप्त आग जल रहा है, तुम अपना तेज के द्वारा ए विश्व को प्रतप्त कर दे छो, विश्व को प्रतप्त कर रहे हो, या चंद सूर्य नेत्र ब्राण ये जो ऐसा कहा गया ऐसा कैसा विचार है हमारा, ये चंद सूर्यो रूप नेत्रवान ये एक फिलोसफी है लेकिन बेकार फिलोसफी नहीं है, ये एक दर्शन है, इसमें कहने का मतलब है देखो ये जो ससुसूर्य नेत्रम चंद सूर्यो रूप ये जो नेत्र विशिष्ट हो ऐसा कैसा माने हुआ, एक आंखों अगर सूर्य समझा जाए दूसरा आंखें चंद्रमा कैसे हो सकता है, ये तो शीतल है वो तो आंखें लाल है बहुत गर्म, इसका माने ये है ये दर्शन दार्शनिक विचार है, ये दार्शनिक विचार है, इसका माने ये है भगवान तुम्हारा एक आंखों जो है इसमें सूर्य जो है जो बदमाश है असुर है राक्षस है वो तुम्हारा ये तेज के द्वारा प्रतप्त हो जाने वाला है कि अपना ही कर्म फल के अनुसार वो भोगते रहते हैं और ताप मिलते रहते हैं ताप मतलब जलन, और दूसरा एक आंखें जो है दार्शनिक व्याख्या किया ये चंद्रमा है, ये चंद्रमा मतलब शीतल है औषधि बनता है अमृत चंद्रमा में है, तो मानो कि ये दर्शन विचार ये है कि जो भक्त है भगवान का प्यारा भक्त है जैसे प्रहलाद है कैसा भी उठपटांग करो उसका साथ अत्याचार करो कुछ नहीं बिगड़ने वाला, कुछ नहीं बिगड़ने वाला तुम कुछ भी कर लो
कुछ नहीं कर सकोगे। प्रभुपाद का प्रवचन के बंद कर लेकिन ये कितना कुछ हंगामा हुआ हुआ नहीं, कुछ कर पाया कुछ नहीं कर पाए। प्रहलाद महाराज के कितना अत्याचार किया, कुछ कर पाया कुछ नहीं पाए। ये लोग करते रहते हैं, इसमें अच्छा ही होता है, इसमें अच्छा ही होता है, भक्तों का गुणगान और बढ़ते रहता है। तो ये चंद्रमा जैसा ये विचार किया, इसका मतलब है संद आइए याद है ना, बहुत दिन पहले गौर पूर्णिमा का समय में संदर जे काम कटिही सकल जनो समान लाद चंद कोटिर वात्सल्य मत्ति कोटि तिदास बीट पीनाम कोटि औदार्य सारे, बताया था ना ये श्लोक याद है ना। तो ये याद आया अभी, चंद्रमा जैसा है ये चंद्रमा, ये आंखें हैं भगवान का स्निग्ध दृष्टि, भगवान का स्निग्ध शीतल दृष्टि भक्तों का ऊपर बरसते रहते हैं। कोई अगर भक्तों को ताप देना चाहे अत्याचार करना चाहे तो कुछ नहीं बिगड़ पाएगा, भगवान का शीतल दृष्टि अमृतमय दृष्टि भक्तों का ओर है। यही दर्शन का विचार है, ये दर्शन का विचार यही है। अनादि मध्यम अनंत वीरजम अनंत बाहुम ससुर्य नित्यम पश्यामी त्वाम प्रदीप्त हुतास भक्तम, प्रदीप्त में जल जल जला हुआ जलता हुआ तुम्हारा मुख गहवर है, और सौ तेजसा विश्वमिदम प्रतप्तम, तुम तेज दे रहे हो जैसे इनो। तो ये जो है भगवान ये जो कह रहे हैं तो इसमें क्या है, वो तुम्हारा ये तुम्हारा ये जो तेज है ये तेज के द्वारा विश्व को प्रतप्त कर रहे हो चला रहे हो, और ऐसा करके बताया। और अर्जुन का कहना तो आपने सुन लिया, बार बार तमाम चीज को देख रहे हैं, आदि मध्य अंतहीन सनातन अक्षर अव्यय परम पुरुष तुम है अनंत प्रभाव, और ये शरीर सज्जशाली ऐसजस्व समग्र सवीरजस्व जसस्व श्रेय ज्ञान वैराग्ययश्चैव सन्यां भग इति इंगना भागवत में है। ये अनंत का प्रतीक है, पूर्ण ऐसज मन अनंत का प्रतीक है। और सूर्य का जो नेत्र है हिरण्यकशिपु हिरण्याक्ष को जैसा ऐसा है, उसका लिए कालानल तुल्य कालानल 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 का मुताबिक उसका आंखें हैं। जैसे नृसिंहदेव जब प्रकट हुए प्रहलाद महाराज कह रहे था ना नृसिंह चौधरी सुना, ना हम विभेमिति अति भयानक जिह्वार को नेत्र भुकटी रवस ग्रोधंसा, याद है ना चर्चा हुआ था हैं रवस ग्रोधंसा। प्रहलाद ने ये सब हम डरते नहीं क्योंकि हमारा ऊपर आपका स्निग्ध दृष्टि है, बहुत स्नेह है। अर्जुन वाक्य कोई अर्जुन बार बार रिपीटेडली एक ही बात कह रहे हैं, ये विस्मय अवस्था। टीकाकारों ने कह रहे हैं कि ये कोई दोष नहीं है कि किसी का अगर चरम विस्मय अवस्था जिंदगी में आ जाए वो बड़बड़ाते रहे, एक ही बात को दोबारा दोहराया, एक ही बात बोल दिया, अरे आश्चर्य है ये है वो है फलाना है, फिर भी ये जो अर्जुन का पुनरुक्ति द्वारा कह रहे हैं इसमें दोष नहीं है, क्योंकि दोष क्योंकि कारण अर्जुन जो है विस्मयाविष्ट है ना, चरम विस्मय हो गया। शास्त्र में ये एक कहावत है विस्मय हर्षे, जब एक तो हर्ष अवस्था उत्पन्न फूले नहीं समाया जाता है ऐसा अवस्था, अब विस्मय अवस्था एकदम ए विषय दिरुक्ति दोबारा अगर मुख फिसल के निकल गया एक शब्द दोबारा, उसमें कोई दोष नहीं लगता है। जो भी है चलो, कोई अर्जुन का ये जो दर्शन है दर्शन चल रहा है कोई बात नहीं। इसमें अनादिमध्यम अनादिमध्यांत, फिर द्वारा सुन लो,
अनादिमाद्यांतम अनंत वीर्यम अनंत बाहुं शशि सूर्य नेत्रम पश्यामि त्वं दीप्त हुतास भक्तम सतेजसा विश्वमिदं प्रतप्तम प्रतप्तम तपंतम प्रतप्तम कुछ भी है एक एक जगह के किस्म का लिखा हुआ है। फिर उसका बाद 20 नंबर श्लोक में अर्जुन कह रहे हैं कि दव्या पृथिव्यो रिदमंतरम ही व्याप्तम तयैकेन दिशश्च सर्वा दाव्या पृथिव्यो रिदमंतरम ही व्याप्तम तयैकेन दिशश्च सर्वा दृष्टाद्भुतम् रूपमुग्रतवेदम् लोकोत्रयम् प्रवथितम् महात्मन। क्या लिखा है? दाव्या पृथिव्यो रिदमंतरम् हि व्याप्तम् तयैकेन दिशश्च सर्वा दृष्टाद्भुतम् रूपमुग्रतवेदम् लोकोत्रयम् लोकोत्रयम् प्रवथितम् महात्मन। क्या बताया? तुम एक ही साथ सर्गो पृथ्वी हर जगह तो अंतरिक्ष में हर जगह जहां देखो आप ही आप है। तुम एका अकेला अद्वैत तत्व तुम अकेला सर्ग मर्त पताल पृथ्वी। यहां लिखा हुआ है तुम एका अकेले सर्गो पृथ्वी और इसका बीच में अंतरिक्ष में हर जगह दिख समूह में व्याप्त हो जहां देखूं आप ही है आप ही आप है सर्वाधिक व्याप्त हो या जो हे महात्मन तुम्हारा यह अद्भुत उग्र रूप दर्शन करके लोकोत्रय अत्यंत भीत और व्यथित होते थे। तुम्हारा यह उग्र रूप यह आश्चर्य रूप देखकर लोकोत्रय स्वर्गमत पाताल में सारे तमाम दुनिया भी भयभीत है और व्यथित बड़ा कष्ट मिल रहा है ये देखने का इच्छा नहीं है ये सब देखे कैसे देखे ये देखना भी तो असंभव है ना सब तो तत्वज्ञानी है नहीं ए? किसी को अगर दिखा दे देखो सारे तुम्हारा मौत का घाट घाट उतार दिया गया सारे देखो तुम्हारा पिता माता भाई बंधु सारे देख लो जैसे युद्ध क्षेत्र में देख लाए अर्जुन कह रहे हैं अरे ठाकुर जी क्या देख रहा हूं ये युद्ध क्षेत्र में जो विश्व कर्ण ये सारे जो है विकर्ण सारे जो है ये आपका दांतों पे मुखो गामा तो जलन जला हुआ आग जैसा है और दांतों में चिपक गया और इसमें ही लटक लटक रहा है उसमें। अरे ऐसा विभत्स रूप जो है वो देखने के लिए किसका मन करता है महाराज? किसी का मन करता है क्या? कभी नहीं करता। दाप्या पृथिव्यो रिदमंतरम ही व्याप्तम तयैकेन दिशश्च सर्वा दृष्टाद्भुतम रूपमिदं तव उग्रम लोकोत्रयम् प्रवथितम् महात्मन। तुम्हारा ये जो आश्चर्य रूप है जहां देखो आप जहां ता आप ही आप है विभत्स रूप देख रहा हूं हे महात्मा तुम्हारे अद्भुत उग्र मूर्ति दर्शन करके लोकत्रय व्यथित हो गया बड़ा भयभीत हो गया व्यथित हो गया देखने की इच्छा नहीं करती क्या किया जाए ऐसा बताया गया। और उसका बाद बताया गया ओमी ही त्वाम सुर संज्ञा विसंति केचित भीता प्राजलो गृणती षष्ठी उक्ता महर्षि सिद्ध संगा अस्तुवंती त्वं स्तुति भी पुष्कला भी। क्या लिखा? ओमी ही त्वं सुर संज्ञा विसंती
केचिद भीता प्रांजल योग्रनंति स्वस्तीति उक्ता महर्षि सिद्ध संगा स्तुवन्ति त्वं स्तुति भी पुष्कलावि। क्या लिखा? ओमी ही त्वं सुर संघ्या विसंति केचिद भीता प्रांजल योग्रनंति स्वस्तीति उक्ता महर्षि सिद्ध संगा स्तुवन्ति त्वं स्तुति भी पुष्कलावि। क्या बताया, क्या अनोखा है। ओमी ए सकल, ए सब सुर संगा, ये देवता लोग जो है स्वर्ग में, त्वम ही तुम्हारी सब तू आप में प्रविष्ट हो रहा है। अमी सुर संज्ञात इन त्वम ही तुमाते त्वम तुमाते प्रविशंति प्रविष्ट होते चे प्रविष्ट हो रहा है। केचित क्यों क्यों कोई कोई भीत होकर भयभीत होकर प्राणजलयो कृतांजलि ही गृणन्ति अस्तोप। कभी कभी कोई भीत संतुष्ट होकर स्तुति करना शुरू किया। स्वस्ति वचन ओम स्वस्ति न इंदो विद्वश्रवः स्वस्ति न पूषा विश्ववेदः स्वस्ति न तारको अरिष्टनेमि स्वस्ति न बृहस्पति ददातु ओम घनानंत घनापतियम हवामहि ओम निधीनं तनिधिपतियम हवामहि ओम प्रियानं तप्यापतियम हवामहि वसम महिदि। हैं ये सब है। स्वस्ति वचन कर रहे, स्वस्ति इति उक्ता महर्षि सिद्ध संगा सब कोई कोई भयभीत होकर कृतांजलि होकर स्तप कर रहे। महर्षिगण सिद्धगण स्वस्ति वाक्य उच्चारण पूर्वक उत्तम स्तुति सहकारे उत्तम उत्तम स्तुति के साथ भगवान तुम्हारा स्तप कर रहा है। अमी ही त्वाम सुर संघा विशंति केचिद भीता प्राञ्जलयो गृणन्ति स्वस्ति इति उक्त्वा महर्षि सिद्ध संगा विक्षन्ति त्वाम स्तुति भी पुष्कलाभि। अमी त्वं सुर संज्ञा विसंति केचिद भीत्वा प्राञ्जलयो गृणन्ति स्वस्ति इति उक्ता महर्षि सिद्ध संगा विक्षन्ति त्वं स्तुति भी पुष्कलाभि। बड़ा इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, सीधा साधा है जो भी है। ऐसा करके अर्जुन का दर्शन चल रहा है अभी भी। ये विश्व जो है भयभीत हो गया, विश्वरूप विराट रूप दर्शन अर्जुन विश्वाविष्ट हो गया। विश्व विश्व का ये जो विश्वरूप है ये तो भय भयजनक है, लेकिन अर्जुन का भय नहीं हुआ, अर्जुन का विस्मय हुआ। ये लिखा है विश्व का जो विश्व रूप है ये भीतिजनक है, डराने वाले हैं। एक विराट रूप दर्शन करके अर्जुन विस्मयाविष्ट हो गया। ओके कह रहे हैं कि हम देख रहा हूं युद्ध के तो समागत तो देवगण शरणागत हो तुम्हारे प्रविष्ट हो रहा है। कोई कोई आप कोई कोई हैं पलायन, कोई कोई भाग रहा है इधर उधर हैं, कोई कोई उधर इधर उधर भाग रहा है और कोई कोई असमर्थ हो गए क्या भागे क्या कुछ करे। कृतांजलि बूढ़ में कातर भावे प्रार्थना कर रहे हैं, हे प्रभु हम लोगों को रक्षा करो रक्षा करो। और ये युद्ध का जो भावी फ्यूचर में क्या होने वाला है ये भाईजनों को लक्ष्य करके समागत ऋषिगण सिद्ध पुरुष सकले विश्वर मंगल हो ऐसा करके स्वस्ति वचन कर रहे हैं। स्तव पुष्कल आवि, पुष्कल माने अच्छा अच्छा स्त्रोत्र श्लोक देके भगवान को स्तप कर रहा है। और रुद्रादित्या बसबो जे च साध्या विशे अश्विनौ मरुतोश्चोष्म पाश्च और गंधर्व जक्षा सूर सिद्ध संगा विक्षन्ति त्वं विस्मिताश्चैव सर्वे।
कहने का मतलब है रुद्र आदित्य, रुद्र आदित्य, रुद्र आदित्य मान सूर्य आदि जो द्वादश आदित्य जो है सो रुद्र एकादश रुद्र, एकादश रुद्र है, द्वादश आदित्य है सब रुद्रादित्य, रुद्रादित्वा बसवो जे च साध्या विशेषिनौ मरुतोश्चोष्मपाश्च गंधर्व यक्षा सुरसिद्ध संज्ञा विक्षन्ति ताम विस्मिताश्चैव सर्वे। प्रोनाउंसिएशन सही होना चाहिए, रुद्रादित्या बसबोजे च साध्या विशेषिनौ मरुतो चोष्मपाश्च गंधर्व यक्षा सुरसिद्ध संगा विक्षन्ति त्वं विस्मिताश्चैव सर्वे। रुद्र एकादश उद्दो द्वादश आदित्य अष्टवसु असाध्य देवगण विश्व देवगण, विश्व देवगण अश्विनी कुमार द्वय उनचास वायु मरुद सकल उष्मपा पितृगण, पितृगण का बहुत सारे भाग है आठ किस्म का, उसमें उष्मपा गरम जो फुनरल केक जो है ना पिंडदान होता है गरम लेना चाहता है इसका, इसका नाम पड़ गया उष्मपा प्रभृति पितृगण और गंधर्व जक्ष असुर असिद्धगण सकले विस्मित हुआ आपको दर्शन कर रहे हैं सब एक साथ अद्भुत दर्श आप आपका अद्भुत दर्शन कर रहा है, मानो कि वो लोग पागल हो गया कभी देखा ही नहीं ऐसा कैसा है ए? एकादश रुद्रो द्वादश आदित्य अष्टवसु और साधो देवगण और विश्व देवा सर्वे अश्विनी कुमार द्वय उनचास वायु उष्मपा प्रभृति पितृगण गंधर्व यक्ष असुर सिद्धगण सब विस्मय हो गया, पागल बन गया, विस्मय हो गया, आपका ही दर्शन में लगे हुए हैं, आपका दर्शन कर रहा है, आपका दर्शन कर रहा है, विस्मित होकर आपका दर्शन कर रहा है। सो रुद्रादित्या बसभो जे च साध्या विशेषिनौ मरुतोश्चोष्मपाश्च गंधर्व यक्षो सुरसिद्ध संगा विक्षन्ते त्वं विस्मिताश्चैव सर्वे। तमाम दुनिया विस्मित होकर पागल होकर आपके दर्शन कर रहा है ठाकुर जी, ऐसा करके अद्भुत दर्शन के बारे में बताया गया। भगवान का ये जो अनंत ईश्वर जो है ये दर्शन केवल मात्र अर्जुन, केवल एकमात्र अर्जुन विस्मयाविष्ट हो गया ऐसा नहीं है, तमाम दुनिया ये सिर्फ अर्जुन विस्मयाविष्ट हो गया ऐसा नहीं है। भगवान का ये ऐश्वरिक रूप विश्व रूप दर्शन करके अनंत रूप दर्शन करके अकेला अर्जुन विस्मयाविष्ट हो गया ऐसा नहीं है, बहुत सारे सारे जो दर्शन कर रहे हैं जो सारे अनेके शेरु अवस्थापन सब भाई भी सब हो गया एकदम आश्चर्य हो गया विस्मयाविष्ट हो गया। वर्तमान स्वरूप में ये बताया गया जे रुद्रगण, रुद्रगण मीन एकादश रुद्र द्वादश आदित्य अष्टवसु असाधुगण विश्व देवगण अश्विनी कुमार द्वय मरुदगण ये सारे उष्मपा प्रभृति देव पितृगण सारे भाई भी तो अबाक हो गया आश्चर्य हो गया। रुद्रगण पितृगण चित्ररथ गंधर्व कुबेर आदि यक्षगण आर विरोचनादि दैत्यगण कपिलादि सिद्ध पुरुषगण सब विस्मित हो गया
अकेला अर्जुन भीष्म ऐसा नहीं है। और आप उसका बात कह रहे हैं कि भगवान कह भगवान को कह रहे हैं अर्जुन जे रूपम महत्ते बहुवक्त नेत्रम महाबाहो बहु बहु उरुपादम बहुदरम बहुदंष्ट्राकरालम दृष्ट्वा लोकः प्रबोधितांतरहम प्रबोधितांत अंतथाहम। ऐसा कह रहे हैं रूपम महत्वे आपका ये महत रूप जिसमें ये महाबाहो बहुबदन अनगिनत बदन अनगिनत नयन असंख्य बाहु उरु मुख गहवर असंख्य पाद चरण कर कर चरण कमल सब कुछ बहुत अनेक दंत हेतु भीषण दर्शन अनेक दंत दांत इसे भीषण दर्शन तुम्हार महत रूप देखिया सकल लोग तथा हमी अत्यंत भीत हुआ जीते छी। लेकिन भक्तिमय ठाकुर भीत हुआ छी लिखा नहीं, भक्तिमय तो लिखा है हमी व्यथित होते छी हमारा कष्ट हो रहा है ये देखने का इच्छा नहीं है। हे महाबाहु तुम्हारा बहु बहुवक्तम बहु नेत्र बहु बाहु उरु पाद बहु उदर और बहु दंष्ट्रा दांत विशिष्ट कराल रूप देखिया बहु लोग एवं आमी खुद भी मैं खुद भी व्यथित अंतरात्मा हो गया मैं व्यथित अंतरात्मा हो गया। क्या पहले बताया था रुद्रादित्या बसभोजे साध्या विषे अशिनौ मरुतोश्चोष्म पाश्च गंधर्व जक्षा सुरसिद्ध संगा भिक्षन्ति त्वां विस्मिताश्चैव सर्वे। पूरा दर्शन हुआ ऐसे दर्शन रूपम महत्ते बहुवक्त नेत्रम महाबाहो बहु बाहु रूपादम बहुदरम बहुदंश बहुदंष्टकरालम दृष्ट्वा लोकः प्रबोधितांतस्तथाहम् प्रबोधितांतस्तथा अहम्। हे महाबाहो बहु बाहु मुख नेत्र बहु बाहु उरु पद उदन विशिष्ट एवं बहु बृहद आकार दंत द्वारा अति भयानक दर्शन हो रहा है। भयंकर दर्शन तुम्हारे विशाल मूर्ति देखिया लोक सकल भीता भीतो हो रहा है और हम भी मेरा भी ऐसा उद्वेग हो रहा है। आई मीन भगवान भक्ति भक्तिमय ठाकुर लेकर लिख रहा है कि ये देखकर मेरा व्यथित हो मैं अंतरात्मा व्यथित हो रहा है कि नॉर्मल दर्शन जो है ये देखना चाहता हूँ नॉर्मल स्वाभाविक जो दर्शन है वो देखना चाहता हूँ मैं। कैसा बताया बजे नवस्पृशम दीप्तम अनेक वर्णम नवस्पृशम दीप्तम अनेक वर्णम वैत्याननम दीप्त विशाल नेत्रम दृष्ट्वा हि त्वं प्रवथितांतरात्मा धृतिम न विन्दामि समंच प्रभो। ऐसा करे
हे विष्णु ए नवस्पर्शी तेजमय विस्फारित नयन, तुम्हारा आंखें एकदम बबूला हो गया, खुला हुआ एकदम, एंड अतुज्जल विशाल नित्य विशिष्ट तुम्हारा रूप देखिया, हमारा अंतरात्मा व्यथित हो रहा है, हमारा इंद्रिय सकल विकल हो रहा है, हमारा इंद्रिय जो इंद्रिया जो है सब विकल हो रहा है, बेकार हो रहा है, अब मैं भी खुद मन में शांति नहीं मिल रहा है, हमारा खुद का शांति भी नहीं खो गया है, ऐसा हमको देखने का दरकार नहीं, क्योंकि मांग लिया तो क्या करे, दर्शन तो देना जरूरी है। ऐसा करके भगवान कह रहे हैं, अर्जुन कह रहे हैं, नव स्पृशम दीप्त मनेक वर्णम वैत्याननम दीप्त विशाल नेत्रम, नव स्पृशम दीप्त मनेक वर्णम, नव स्पृशम दीप्त मनेक वर्णम वैत्याननम दीप्त विशाल नेत्रम, दृष्ट्वा हि त्वं व्यथितान्तरात्मा विश्वम्, नवस्पृशम दीप्तम अनेक वर्णम वैत्याननम दीप्त विशाल नेत्रम, दृष्ट्वा हि त्वं प्रवथितान्तरात्मा धृतिं न विन्दामि समं च विष्णु। क्या हो गया है? अगले श्लोक में कह रहे हैं कि दंष्ट्रा करालानी चौथे मुखानी दृष्टैव काला नलसन्निवानी दिशो न जाने न लभे च शर्म प्रसीद देवेश जगन्निवास। क्या क्या बताया? दृष्टा करालानी चौथे मुखानी, दृष्टा करालानी चौते मुखानी, दृष्ट्वैव काला नल सन्निभानि दृशो न जाने न लभे च सर्व प्रसीद देवेश जगन्निवास। दंष्ट्रा करालानी चौथे मुखानी दृष्टैव काला नलसन्निभानि दिशो न जाने न लभे च शर्म प्रसीद देवेश जगन्निवास। आपका ये भयंकर रूप जो दर्शन कर लिया भगवान, ये तुम्हारा बृहद दंत समूह द्वारा भयानक दर्शन, प्रलयकालिक अग्नि प्रकटित हुआ आपका मुखगह्वर में, सदृश तुम्हार मुख सकल दर्शन करके हमारा दृष्टि भ्रम हो रहा है, मैं मेरा दिशाहारा हो गया, दिशा मैंने पागल बन गया हूं मैं, हमारा अंदर में शांति नहीं मिल रही है, शांति नहीं आ रहा, तो किसी भी हालत से आपको शांत करो, स्वस्ति मिल नहीं मिल रहा है, हे जगन्निवास जगन्निवास प्रसन्न हो जाओ, और ये भयभीत ये जो है भय दूर करो जगत का, हम भी स्वस्ति नहीं मिल रहा है हमारा। यथा प्रदीप्तम जलतम पतंग्या विसंति नाशाय समृद्ध वेगा तथैव नासायो विसंति लोका स्तवापि भक्तानि समृद्ध वेगा। तो पहले श्लोक में 28 नंबर श्लोक में बता दिया भगवान, जथा नदी नाम बहवो अम्बु वेगा, जैसे नदियां हैं जलप्रपात समूह पहाड़ी चट्टी से निकलती हुई समुन्द्र की ओर भाग रही है सारे, जैसे तमाम नदी
बहुत चलो प्रवाह समुद्र अभिमुखे, समुद्र का ओर भाग रहा है, प्रविष्ट होता है। ऐसा मापिक ये मनुष्य लोगेर बीरगण तुम्हारा सर्वतो व्याप्तो जलंतो मुखो गहबर इसमें प्रविष्ट हो रहा है। इसको देखकर भयभीत हो गया, तमाम दुनिया भी बड़ा सोच में पड़ गया, क्या देख रहा है सब। जैसे नदी समूहों जल प्रवाहों समुद्रों का ओढ़ चल रहा है, प्रविष्ट हो रहा है, ऐसी पापिक मनुष्य लोकेर बीरगण तुम्हारा सर्वतो व्याप्तो जलंतो मुखो गह्वर में प्रविष्ट हो रहा है। ये चल रहा है कर्णो विकर्णो, ये पितमा विश्व सारे केचित, उसमें से कौन कौन है, दंत संलग्ना दांत का ऊपर अटैचमेंट होके लटक रहा है, लटक रहा है। जैसे नदी समूह तमाम तारी चट्टी से निकाल कर समुद्रों का ओढ़ एकदम दौड़ रही है, सारे समंदर में प्रवेश होता है अपना पति का साथ, ऐसा मापिक मनुष्य लोक में जो वीर सब है तुम्हारा सर्वतो व्याप्त जलंत मुख गह्वर प्रविष्ट हो रहा है, मैं देख रहा हूं। जथा प्रदीप्तम जलतम पतंगा, जैसे जला हुआ अग्नि, याद है ना इसका बारे में, ये उदाहरण बहुत फेमस है, ये जो दृष्टांत है उदाहरण है बहुत अच्छा है, क्योंकि 11वां स्कंद में भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी को ये शिक्षा दिया, देखो ये दुनिया का रूप रस शब्द स्पर्श गंधो, इसमें 24 गुरु का प्रसंग आता है, धीरे धीरे उदाहरण दे रहे। जैसे मधुमक्खी है और जैसे जो ये जो है आनी बीज है, ये सब जो कोई कोई पतंग भी है, मौमाछी का बारे में बताया गया, ये मधु संग्रह करके जमा करता है, इतना कोशिश करता है, इतना कष्ट करके, और आम आदमी आके आग जलाकर इसको चोरी करके ले जाता है। ये शिक्षा मैंने लिया है मधुमक्खी से, जो संचय करो तो इसे लूटा जाएगा, कोई लूट लेगा, बेकार हो जाए। रूप रस देखकर भी कोई अपने को संभाल नहीं सकता, जैसे आग का कोई कीड़े मकोड़े हैं, ऐसा कोई पतंग है, दिवाली का साइम टाइम पे दिखता है ज्यादा, आग में छलांग लगाता है, वो आग बहुत प्यारा है, आग का दर्शन होने से लट्टूट हो जाता है पागल और रोक नहीं पाता, आंख में छलंग लगाता है और जल के मर जाता है, फिर भी अच्छा, आंख में जल लग, आंख में फिर भी अच्छा आंख में जाके छलंग लगाता है, फिर भी अच्छा आंख में जाके, फिर भी अच्छा आंख में जाके छलंग लगाता है, वो पतंग है वो मर जाता है। मछुआरे ने मछली पकड़ने के लिए उसका एक ऑफर देता है, कांटे का ऊपर सुंदर एक जो चारा देकर उसमें पानी में देता है, और मछलियों ने घूमते फिरते बड़ा अच्छा खाना आया है, कभी वो बहुत दिन तक नहीं मिला, कब से जब उसको निगल लिया तो उसका मिलिया हो गया, बस अटक गया, और मछुआरे ने उसको उठा लिया। हिरण के बारे में उदाहरण दिया, पानी है नहीं, हमारा चंडीगढ़ के निष्किंचन महाराज अक्सर उदाहरण देते, पानी है नहीं, फिर भाग रहा है पानी का पीछे दौड़ रहा है, अरे पानी है नहीं, पानी का मापिक दिख रहा है, और दौड़ते दौड़ प्यास लगा है, और प्यास ज्यादा बढ़ते रहा, अंतिम में जाके जब देखा तो कुछ नहीं है, चलते चलते परेशान, और अंतिम में मौत ही लिखा हुआ है, क्योंकि जहां जाओ पानी तो है नहीं, पानी का मापिक है या माइरेज है, हम मैरिज को भी माइरेज बोलते हैं, हैं अब माइरेज किया ना
ठीक है चलो चलेगा। ऐसा करके 24 गुरु का उदाहरण उसमें दिया था, कैसे कैसे सुंदर उदाहरण। ये इधर भी भगवान का ये जो उदाहरण है ये भी बहुत सुंदर, देखो सारे चल रहे हैं एकदम पतंग का मापिक छलंग लगाया आदमी। अभी भी ज्वलंती, अभी भी ज्वलंती, अभी तो विज्वलंती सर्वतो प्रदीप्यमानानी, चारों ओर आग जल रहा है। अभी तो परितो, ये संस्कृत में आता है चारों ओर। तो ये जो है ज्वलंत मुख गह्वर में ये छलंग लगा रहा है, कैसा बात है। यथा प्रदीप्तम जलनम पतंग्यो बिशंति नासायो समृद्ध वेगहा, तथैव नासायो बिशंति लोकहा स्तवापि वक्तानि समृद्ध वेगा। यथा नदीनम, यथा नदीनम बहवो अम्ब वेगा समुद्रमेवा विमुखा द्रवन्ति, तथा तवामि नरलोक वीरा विशन्ति वक्त्राणि भी वक्त्यानि भी विज्वलन्ति। यथा प्रदीप्तम ज्वलनम प्रतंगा विशन्ति नासाय समृद्ध वेगः, तथैव नासाय विशन्ति लोकाः स्तवापि वक्त्राणि समृद्ध वेगः। अगले श्लोक में कह रहे हैं कि द्रोणंच भीष्मंच जयद्रथंच कर्णम तथान्यापि जोदवीरानो मया हतास्त्वं जहिमां बतिष्ठा युद्धोस्य जेतासि रने रने शपत्नान। क्या बताया, द्रोणंच भीष्मंच, ये जो द्रोणों हैं सब कुरु का पक्ष में है। जब भी कुरु वंशो और पांडव वंश बताया गया, सोचने वाला बात यह है कि जो पांडव बोला जाए वो भी कुरु वंश का ही है, लेकिन एक विशेष बताने के लिए कुरु वंश बताया। इसे पांडव जो है वो भी कुरु वंश का, वही वंश का है ना, और कहा फिर भी ये सो छांटले के लिए विशेष करने के लिए बताएगा। द्रोणंचो भीष्मंचो जयद्रथंचो, जयद्रथो द्रोणो भीष्मो कर्णो तथा अन्य अन्यान ओपी, अन्यान ओपी अन्यन्य सब सबे जोधा जोध वीराणो, युद्ध में आया हुआ वीर सब, सारे वीर सब हैं। मया मया हतस्त्वं जहि माम वथिष्ठा युद्धस्य जेतासि रणे सपत्नान। फॉलो, ये जो ओहो ये एक पन्ना आगे चला गया, सॉरी एक पन्ना दो पन्ना एक साथ चला गया, सॉरी। इसमें लिखा हुआ है, ये तो भगवान का कहना है, बाद में आएगा, अभी नहीं, दो पन्ना एक साथ उलट गया। जथा प्रदीप्तम जलनी सब इसका व्याख्या हो गया। इसका बाद 30 नंबर आएगा, वो जो 34 बात वो तो भगवान कह रहा है, जब तुम एक युद्ध करो सारे को मैं लिपट के रखा हूं, मैं सारे मार के रखा हूं, तुम तो निमित्र मात्रम भज भव भव सब साचिन, इस बाद में आएगा अगले दिन, अभी नहीं। तो ये जो यथा प्रदीप्तम जलनम पतंग्या विशन्ति नासायो समृद्ध वेगः, तथैव नासायो विशन्ति लोकः तवापि वक्तानि समृद्ध वेगः, इस तक हुआ है। इसका अगले का श्लोक आगे चल के कह रहा है 30 नंबर में,
लेली झसे ग्रसमान समन्तात् लोकान समग्रानो बदनेर जलद्भि तेजो भी रापुर्य जगत समग्रम भासः स्तवग्रा प्रतपंत विष्णु। क्या बताया? भले तुम जो जलंत मुख गवर के द्वारा ये लोक समूह को, तमाम दुनिया को, नासवान जगत को, लोक को, लोगों को ग्रास कर रहे हो, बार बार ग्रास करके बारंबार स्वाद ग्रहण करते हो, ये क्या बात है? महाकाल रूपी ना है ना, हैं? ये भी आश्चर्य रूप है भगवान का। तुम जलन तो मुखो गोबर का अंदर लोक सम्मुख ग्रास करते रहते हो और बारंबार बार बार स्वाद ग्रहण करते हो, टेस्ट ले रहे हो। जैसे भगवान का शक्ति राधा रानी है और भगवान का शक्ति कई शक्ति, अनंत शक्ति निकाली आई, उसमें काली है, शशान काली, और बाहरी दृष्टि में खून लेके है ना, छिन्न मस्ता आदि बहुत सारे हैं, हैं? भागवत में भी है, पान कर रहे अतिउष्णो, अतिउष्णो खून जो है भागवत में है, पान अतिपान अभिहला लिखा हुआ है, और भद्रकाली जो भद्रकाली कुरुक्षेत्र में अभी भी है, वो भद्रकाली का सामने जड़ भरत को बोली चढ़ाने के लिए लेके गए, अंत में रहा नहीं गया, देवी जी क्रुद्ध हो गई और तेने वो सीना, इसका ही हाथ में जो कटर है, हैं ये जो तरवाल है उसको ले लिया, लेके एकदम खंड खंड करके वो लोग ही काट रहे हैं, और अतिउष्ण रक्त जो है अतिपान भी वाला यह लिखा हुआ है। ये आश्चर्य की बात है, तुमको लगे कैसे कैसे ऐसे कैसे है महाराज खून पी रहे, ये तामसी है ना, तामसी रूप, और सारे भगवान से ही आ रहा है, भगवान छोड़ के तो है कुछ नहीं, हैं? ये मैं तू तू ये विचार होने के नाते हमको आश्चर्य लगता है, और कुछ नहीं है, और दैगन तत्व पकड़ो तो कुछ नहीं है। तुम्हें जलंत मुख गहवर का अंदर लोक समूह को ग्रास करते रहते हो, ग्रास कर रहे हो, आसाधन कर रहे हो, विष्णु विष, विष धातु विषंति प्रविष्ट होके रहता है ना, हैं? सर्वभूतेषु विशति विष्णु, सर्वभूत में ओमनी प्रेजेंट विष्णु समग्र जगत तुम्हारा तीव्र तेज राशि व्याप्त होके प्रतप्त हो रहा है, लोग कष्ट मिल रहा है उन लोगों का। लेली झसे ग्रसमान समन्तात्, क्या है? लेली झसे ग्रसमान समन्तात् लोकान समग्रान बदनेर जलद्भि तेजो वीरापूर्ज जगत समग्रम भासः भासः स्तवो ग्रह प्रपतन्ति विष्णु। क्या है? लेली झसे ग्रसमानः समन्तात् लोकान समग्रान बदनैर जलद्भि तेजो वीरापूर्ज जगत समग्रम भाषः स्तवो ग्रह प्रतपन्ति विष्णु। ऐसा विवत्स रूप दिख रहा है, भयंकर चारों ओर, और अर्जुन ने पागल बन गया। अर्जुन बोले बस करो, हो गया हो गया, आख्या ही में को भवान उग्र रूपो नमस्तुते देव बरो प्रसीदो प्रसीदो विज्ञातुम मिच्छामि भवन्तम आद्यम नहि प्रजानामि हूं तव प्रवृत्तिम। क्या कह रहे हैं अर्जुन? हम आपका ये विश्वरूप जो है ये खतरा है, चारों ओर भयावह रूप है, अरे बाप
हम आपका जो विश्व रूप है ये विभूति है, भयावह विभूति दिख रहा है। हम तो आपका जो विश्व रूप देखना चाहा, विभूति समूह देखना चाहा। कई हमने ये आशा नहीं किया ये विभत्स रूप आप दिखाओगे मेरे को। हम तो आपका विश्व रूप जो है आप विभूति जितना सारे देखना चाह, किंतु आपका ये संहार मूर्ति ये देख के मेरे को समझ में नहीं आ रहा आप कौन है। यही हमारा वो दोस्त है कृष्ण है भगवान, आप कौन हो? ये संहार मूर्ति देख के मैं भय ऐसा इनो भरा आश्चर्य हो गया, चकित हो गया हूं, समझ में नहीं आ रहा है आप कौन है, कौन कार्य में आप व्यस्त रहते हो। आख्या ही मे को भवानुग्र रूप, क्या सही ढंग से देखो, आख्या ही मे को भवानुग्र रूप नमस्तुते देव बरो प्रसीदो विज्ञातुमिच्छामि भवन्त माध्यम नहि प्रजानामि तव प्रवृत्तिम। आपका प्रवृत्ति आपका मकसद क्या, क्या चाहते हो? हम तो आपका बस आपका विभूति विस्वरूप देखना चाह, कोई ये तो आशा नहीं किया था, ये सब है ना चकनाचूर हो रहा है, चारों ओर मर रहा है, जल रहा है, बड़े बाप रे बाप संहार मूर्ति। अरे महाराज ये आशा नहीं किया तो आप ये दिखाओगे मेरे को, इसमें मैं पागल हो गया हूं, समझ में नहीं आ रहा है आप कौन हो, आपका क्या प्रवृत्ति है, क्या चाहते हो, क्यों ये सब दर्शन कराया, क्यों ये सब दर्शन कराया भगवान। अब भगवान ने कहना शुरू कर दिया, अर्जुन ने बड़ा आश्चर्यचकित होकर जो आशा नहीं किया कभी, ये तो दर्शन भगवान ने कराया। जब भी नर और नारायण तो एक ही है, दो रूप पकड़ कर आए हैं, किसी विशेष कारण आए, फिर भी अर्जुन अभी मनुष्य लीला में मनुष्य भूमिका में है, प्लेटफॉर्म में है, नहीं तो तमाम ये जो व्याख्याएं हैं, ये जो व्याख्याएं हैं ये असंभव है। ये कंट्रास्ट है, ऐसा पूछ रहा है, बोल रहा है, दिखा रहा है, सब कुछ है, इसके द्वारा हमारा जो कंसेप्शन है, हमारा जो सिद्धांत विजय, ये साफा ये पूरा दिखेगा। हैं एक तरफ से बताया जाए को क्लियरली होगा नहीं ना, नेगेटिव पॉजिटिव चारों ओर से ये प्रवचन चल रहा है, देख रहा है सारे समझने का, वो तमाम चीजों को समझाने के लिए ये जो जरूरी है कि अर्जुन इस भूमिका में रहे, नहीं तो प्रश्न सवाल कौन करेगा महाराज, और सवाल नहीं है तो उसका उत्तर भी नहीं है, गीता प्रवचन होना संभव नहीं है। और भगवान अभी जो है आज तो पूरा नहीं हो पाएगा, थोड़ा बहुत टाच करके आप खत्म करेंगे। कालो अस्मी लोक क्षयकृत, भगवान को जो प्रश्न किया आप कौन हो, आपका क्या मकसद है, क्या चाहते हो, आप कौन हो, ये मैं जानना चाहता, तो भगवान ने उत्तर देना शुरू कर दिया अभी। कालो अस्मी लोक क्षयकृत प्रवृद्ध लोकानो समाहर्तु मीहो प्रवृत्तः रितेयोपि त्वाम न भविष्यन्ति सर्वे जे अवस्थितः प्रत्यनिकेशु योदहा। आई बात भगवान कहले हम लोकक्षयकारी, ये जो अनंत जीव सब जन्म लेता है, विशेष करके लोक सबको को सब जीवों को, क्षुद्र प्राणी का तो नजर में नहीं आ रहा है हम लोग का, कहां कौन प्राणी कैसे कब मर रहा है, मरना तो है ही है, हर पल भर में कोई ना कोई जगह कोई प्राणी, अहन्नानि भूतानि गच्छन्ति जमालयम शेषम स्थावरम इच्छामि किम आश्चर्य मत परम, हम ये तो है ही है चल रहा है। मैं जो लोको क्षयकारी अति भीषण काल, मैं महाकाल हूं, एखन इस समय ये लोक समूह को हम संहार करने में प्रवृत्त हुआ हूं, एक कुरुक्षेत्र युद्ध में, तुम अगर युद्ध करने का इरादा छोड़ दो फिर भी प्रतिपक्ष को सैन्य दल कोई नहीं बचेगा,
ये तुम अगर युद्ध करने का इरादा छोड़ दो, कुर भी कुछ नहीं, तुम युद्ध ना करने से भी प्रतिपक्ष सैन्य दले ये सकल योद्धा अवस्थित है, कोई नहीं जिएगा, सब जाएगा, आज नहीं तो काल। अहन्यान्य भूतानि गच्छन्ति हो जमालयम् शेषम सबरमिच्छामि किमश्चर्यमति परम। भगवान कह रहे, भगवान कह रहे, कालोऽस्मि लोको क्षयकृत् प्रबिद्धो, कालोऽस्मि लोको क्षयकृत् प्रबिद्धो लोकान् समाहर्तुम् इहो प्रवृत्तो, रीतयोऽपि त्वं न भविष्यन्ति सर्वे जे अवस्थितः प्रत्यनिकेषु योद्धा। आई बात समझ में, कालोऽस्मि लोको क्षयकृत् प्रबिद्धो लोकान् समाहर्तुम् इहो प्रवृत्तः, रीतयोऽपि त्वं न भविष्यन्ति सर्वे जे अवस्थिता प्रत्यनिकेषु योद्धा। कोई नहीं जिएगा, सब जाएगा युद्ध युद्ध में, ये तो निमित्त मात्र होव सब साचिन, ये भगवान दूसरा शुक्ल में बताएगा, अगले सप्ताह इसका चर्चा हो पाएगा। जब भगवान मैं, भगवान कह रहे मयई बोते निहित निहतहा, मयई बो मय मयई बैते निहतहा पूर्वमेव निमित्त मात्रम भव सब साची, तुम निमित्त मात्र हो जाओ, अगले सप्ताह में इसका पुल चर्चा हो पाएगा। अहन्यानि भूतानि गच्छन्ति हो जमालयम् शेषां स्थवरमिच्छामि किमश्चर्यमते हे परमम् वांछाकल्पतरुष्य के पासिन्दु व्यवच पतितानं पावन भविष्णभ्यो नमो।